हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रवीर और आप देख रहे हैं टेक एंड टेक्निक्स। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जनरेटर मतलब पावर सप्लाई के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, पावर सप्लाई के बारे में मैं पहले भी एक वीडियो बना चुका हूं। उसमें मैंने आपको सजेशन दिया था कि आपका साउंड सेटअप जितना है उस हिसाब से आपको कितना ज़्यादा का पावर जनरेटर चाहिए होता है। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, आप अगर एक साउंड सेटअप के लिए जनरेटर ले रहे हैं तो उसमें क्या क्या क्वालिटीज़ होने चाहिए जो कि आपके साउंड सेटअप के लिए अच्छा रहेगा। पहले आप जान लीजिए, आप जब एक साउंड सेटअप के लिए एक जनरेटर ले रहे हैं तो उस टाइम में आपको चाहिए होगा एक सिंगल फेज जनरेटर, ना कि 3 फेज जनरेटर। आप साउंड सेटअप के लिए अगर जनरेटर ले रहे हैं तो आप हमेशा सिंगल फेज वाला जनरेटर लीजिए, क्योंकि 3 फेज वाला जनरेटर में आपके साउंड सेटअप के लिए वो सही नहीं होता है। वजह ये है कि आप जब एक सिंगल फेज लेते हैं तो उस टाइम में अगर आपने अपना सब एम्पलीफायर एक ही जनरेटर के एक ही फेज में डालते हैं तो उस टाइम में प्रॉफिट आपका ये होता है कि आपका जो भी करंट बचता है आपके टॉप लाइन से हुआ या फिर कोई मतलब कम पावर का एम्पलीफायर जो लगा होता है उससे जो भी बचता है तो आपका बड़ा वाला जो एम्पलीफायर होता है वो यूज़ कर पाता है। अगर आप 3 फेज लेते हैं तो आपको प्रॉब्लम ये आएगी, अगर आपने एक फेज़ में एक ज़्यादा पावर वाला एम्पलीफायर लिया हुआ है और एक फेज़ में आपने डाला है जो कि कम पावर में है। एक फेज़ में अगर आपने 5000 वाट का डाला है और दूसरे फेज़ में 3000 वाट का एम्पलीफायर डाला है और तीसरा फेज़ में आपने कुछ 1500 वाट का 1-2 एम्पलीफायर डाला हुआ है, तो उसमें से क्या हो जाता है, आपने जिसमें 5000 वाट का एम्पलीफायर डाला हुआ है तो उस टाइम में अगर वो और भी ज़्यादा करंट मांग रहा है और अगर आपका पहले वाला जो फेज है जिसमें आपने 3000 वाट डाला है और एक में जिसमें आपने उससे भी कम पावर का एम्पलीफायर डाला हुआ है उसमें से कुछ करंट बचता है तो वो वाला करंट ये वाला जो फेज है इसको शेयर नहीं हो रहा है। लेकिन अगर आप एक सिंगल फेज लेते हैं तो जो भी करंट सप्लाई बचता है तो वो डिवाइड करके एक ही फेज में से यूज़ कर सकते हैं। मैं आपको एक एग्जांपल दे देता हूँ। अगर आपने 3 लोगों को खाने पे बुलाया है और उन 3 लोगों के लिए आपने सेम क्वांटिटी का खाना परोसा है, तो उस टाइम में कोई एक आदमी है जो आपका जितना भी क्वांटिटी का खाना आपने परोसा है उससे थोड़ा कम खाता है और दूसरा वाला जो आदमी है वो आपने जितना भी परोसा है वो उतना खा लेगा। लेकिन तीसरा वाला जो है आपने जितना उसको परोस के दिया हुआ है लेकिन वो उससे थोड़ा ज़्यादा मांग रहा है, लेकिन आपके पास और स्टॉक खाना नहीं है तो आप नहीं दे पाएंगे और ना ही आपका पहले वाला इंसान या फिर दूसरे वाला इंसान आपके तीसरे वाला इंसान को वो वाला खाना शेयर करेगा। तो उस टाइम में क्या होगा, इसके पास जो खाना है वो बच गया और नेक्स्ट वाला जो है वो उसको सफिशिएंट हो गया, लेकिन तीसरे वाले को और थोड़ा खाना चाहिए। तो इस हिसाब से मतलब मिसमैच हो जाता है जो भी उनका खाने का रिक्वायरमेंट है उस हिसाब से। लेकिन अगर आपने एक ही थाली में अपना जितना भी खाना है दे देते तो उस टाइम में क्या हो जाता, आपका प्रॉफिट जिसको जितना खाना चाहिए होगा तो वो उतना खा सकता है वहाँ से, तो वहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होगी। पहले वाला जो इंसान है वो अगर कम खाता है और लास्ट वाला मतलब तीसरे वाला जो इंसान है अगर वो ज़्यादा खाता है तो उन दोनों के बीच एडजस्टमेंट हो जाता है। तो इस तरह से सेम थिंग काम करता है जनरेटर के, जैसे आपने सिंगल फेज हुआ या फिर 3 फेज हुआ वैसा ही सिस्टम आप अप्लाई करके देखिए, आपको ज़रूर रिजल्ट मिल जाएगी। और एक प्रॉब्लम होता है जब आप एक 3 फेज जनरेटर लेते हैं तो उस टाइम में जब एक फेज़ में ज़्यादा लोड हो, दूसरे फेज़ में थोड़ा कम और तीसरे फेज़ में और थोड़ा कम, तो उस टाइम में क्या होता है, जो जनरेटर का इंजन होता है उसका आरपीएम में प्रॉब्लम दिखाना शुरू करता है। वो कैसे करता है, अगर आपका तीसरा फेज़ में ज़्यादा लोड पड़ रहा है, उसमें आपने लो सबवूफर डाले हुए हैं और वो बहुत ज़्यादा करंट मांग रहा है और ये वाला जो 2 फेज़ है वो करंट नहीं मांग रहे हैं, तो उस टाइम में क्या होता है, जो वाला फेज़ करंट मांग रहा है वो तो आरपीएम बढ़ाने की कोशिश करेगा आपके इंजन का। तो उस टाइम में ये जो 2 फेज़ है जिनका आरपीएम बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है लेकिन उनका भी जो वोल्टेज है वो बढ़ना शुरू हो जाता है। तो 3 फेज़ जनरेटर जो होता है वो हर वक्त काम में लगता है, जो कि 3 फेज़
करंट सप्लाई जिसको चाहिए होता है उस टाइप के इक्विपमेंट में, जैसे कि आपका वेल्डिंग मशीन हो गया या फिर 3 फेज जो वाटर सप्लाई के लिए यूज़ होता है एग्रीकल्चर में, उस तरह के काम में अच्छे रहते हैं। लेकिन साउंड इक्विपमेंट में आप हमेशा एक सिंगल फेज लीजिए, नहीं तो अगर आप 3 फेज लेंगे तो उस टाइम में आपको फिर 3 स्टेबलाइजर भी यूज़ करना पड़ सकता है। अगर आप स्टेबलाइजर यूज़ करते हैं तो अगर आप सिंगल फेज लेते हैं उस टाइम में आपका एक ही स्टेबलाइजर से भी काम हो जाएगा और आपको कोई भी दिक्कतें नहीं आएंगी। और एक बात मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आपके पास अच्छी बजट है तो आप एक साइलेंट डीजी लीजिए, इससे आपकी करंट सप्लाई की काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स सॉल्व हो जाएंगे। अगर आप साइलेंट डीजी अफोर्ड नहीं कर सकते तो आप अगर एक इंडियन मेड कोई जनरेटर लेते हैं तो हमेशा प्रेफर कीजिए कोई ब्रांडेड कंपनी का, जैसे कि किर्लोस्कर का हो गया, और भी काफ़ी अच्छे अच्छे कंपनीज हैं जो कि ओपन डीजी होते हैं, जिनको हम ओपन डीजी बोलते हैं, मतलब खुला हुआ होता है, उसका कैनोपी नहीं होता है। तो उस टाइप का अगर लेते हैं आप एक ब्रांडेड कंपनी का लीजिए। अगर आप थोड़ा नॉन ब्रांडेड की तरफ जाएंगे तो वहाँ पे आपको काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स आने भी शुरू हो जाएंगे, जैसे कि जितना भी कंपनी ने बताया होगा करंट सप्लाई उससे कम भी देता होगा, इस तरह के प्रॉब्लम्स आपको आ सकते हैं। तो ये थी मेरी कुछ पावर सप्लाई जनरेटर के बारे में राय। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और इस चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक्स के ऊपर वीडियोस लाता ही रहता हूँ। तब तक के लिए बाय बाय, सी यू सून।